वैसे तो नैनीताल में मैंने आप लोग को बहुत सारी लेक्स दिखाई हैं, बट करेंटली इस वक्त मैं जहाँ पर आकर बैठा हूँ ना, ये कोई लेक बिल्कुल भी नहीं है। जैसा कि आप लोग को पता होगा, नैनीताल में ना 2 दिनों से लगातार बारिश बहुत ज़्यादा तेज़ पड़ रही है। उसकी वजह से मेरे घर के पास एक जगह है भाई, वहाँ पर इतना ज़्यादा पानी भर चुका है ना, जो कि किसी भी लेक से कम बिल्कुल भी नहीं लग रही है। अगर आप लोग मेरे पीछे देखने की कोशिश करेंगे, एक सेकंड ना, बारिश पड़ रही है तो मैंने छाता लगाया हुआ है। अगर आप लोग मेरे छाते के पीछे अगर आप लोग देखने की कोशिश करेंगे, तो आप लोगों को जो पानी नज़र आ रहा होगा ना, ये इतना ज़्यादा पानी भर चुका है, ऐसा लग रहा है कि सच में मैं किसी लेक के पास ही जाकर बैठा हूँ। मुझे इतना एक्सपेक्टेड बिल्कुल भी नहीं था, मुझे लगा था कि थोड़ा बहुत ही पानी भरा होगा। तो दोस्तों, बारिश बहुत ज़्यादा तेज़ है। अगर आप लोग पहाड़ों में आने का प्लान कर रहे हैं या फिर ट्रैवल करने का सोच रहे थे, तो वेदर जरूर से चेक करके आना। एंड इस समय तो बिल्कुल हो सके तो अवॉइड करना। ऐसी बढ़िया बढ़िया वीडियोस डेली देखने के लिए हमें फॉलो से कर लेना, हम तो रोज दिखाई देंगे।